आकलात ने यूँ तो बहुत से अंदाज के साथ शफकत फरमाई करम नवाजी फरमाई के जो आमाल साल की अंजाम दही करता है उसके लिए ये करम नवाजी है उसके लिए ये करम नवाजी है लेकिन जो यतीम की कफालत करता है उसे फरमाया कि उसको मैं अपने क़रीब कर लूँगा और वो आखरत में मेरे ऐसे करीब हो जाएगा कि जैसे ये दो उंगलियाँ हैं इसकी बहुत सी वजूहत हो सकती हैं एक वजह ये भी हो सकती है क्योंकि ये जो स्टेट है आक सलात ने इसको महसूस फरमाया है अपने बचपन में अपने वालद ग्रामी का साया अपने सर पर ना होना और फिर छः साल की उम्र में वालदा माजदा का आतिफत सर से उठ जाना और फिर कभी दादा के घर पर परवरिश पाई कभी चचा के घर पर परवरिश पाई तो सलातो सलातम के उस बचपन पे गौर करें कि सलातो सलातम ने ये कैफियत महसूस फरमाई है और फिर वो सलातो सलातम अपनी वालदा माइदा की अनवर के साथ लिपट जाते हैं जिस तरीके के साथ और जारो कतार रोते हैं अपनी वालदा को याद करते हुए और ज़बरदस्ती उनको फिर वहाँ से उनकी कब्र से जुदा करके काफिला साथ ले जाता है उस कैफियत में के वालिद भी नहीं है और वालदा भी नहीं है तो हुजूर ने इस कैफियत को महसूस फरमाया है यही वजह है कि आकलातम ने फरमाया कि मैं उसको करीब कर लूँगा कि जो इस दुनिया में एक यतीम की कफालत करेगा